पूरा टाउन बंद है। यहीं पे लाइट और दिवाली चल रही है। यहाँ पे यहीं पे लाइट है। यहीं पे ये देखिए ये सेंट जॉर्ज पीसी चंद्र, यहाँ पे ये आदमी है। कहीं पे नहीं, सब सुनसान है, लेकिन यहाँ पे ये आदमी है। हाँ, ये पुलिस वाला अंकल पान खा रहे हैं। हम धीरे धीरे जा रहे हैं। चाय तो इधर ही मिलेगा, इधर ही आए हैं चाय पीने। नहीं पिएगा अब भैया, अब चला जा रहा है।